बाबू यहाँ शैतानी ना करो, आओ आपको जो है बर्ड दिखाए। बर्ड्स की आवाज़ आ रही है ना, बर्ड्स की आवाज़ आ रही है ना, चलिए बर्ड्स दिखाते हैं। हाँ अभी देखो दिखेगी बर्ड्स, आवाज़ सुनाई दे रही ना। चलिए उधर ना दौड़ो भाई, वहाँ थोड़ी बर्ड्स किया, वहाँ नहीं है। कहाँ आवाज़ सुनाई दे रही है ना, उधर नहीं दिखेगी, वहाँ नहीं है। इधर चलिए, आ जाइए यहाँ, ये यहाँ ढूंढ रहे हैं। आवाज़ सुनाई दे रही है लेकिन बर्ड्स नहीं दिख रही ना। तनुष भी बर्ड्स ढूंढ रहा है। गाइस देखो आज बाबू को बर्ड दिख रही कि नहीं, आवाज़ देखो कितनी प्यारी सुनाई दे रही है। ये थक के यहाँ बैठ गया। अरे नाराज हो गए क्या? चलो देखते हैं।